अबे अबे सुन रे, मैं शहद हूँ रे, मीठा जरूर हूँ लेकिन सेहत का तगड़ा दोस्त हूँ, समझा रे। अबे अबे सुन रे, मैं शहद हूँ रे। जब तेरे गले में दर्द खांसी शुरू हो जाती है ना। अबे अबे सुन रे, मैं शहद हूँ रे, मीठा जरूर हूँ लेकिन सेहत का एक चप्पल खा ले। मैं तेरे गले को तुरंत आराम दे दूंगा और खांसी भी शांत कर दूंगा, समझा रे। राहत मिल गई। और हाँ, मैं तेरे शरीर को तुरंत एनर्जी भी देता हूँ, क्योंकि मैं शहद हूँ रे, मीठा भी और सेहतमंद भी। अबे सुन रे, ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए लाइक कर और AI हब इंडिया को सब्सक्राइब कर ले, समझा रे।